मुझे अभी क्या वापस छोड़ गया। ये देखो, तुतला के वही चीज फिर रखा है, वही चीज फिर रखा है, वही चीज फिर रखा है। तुमको तोता कौन कहे? Shut up you ape। मैं तुम जैसे एलिस लोगों से बात नहीं करता। बस तेरी तो चिंपा। और दूसरी बात तो ये कि तुम जंगल जैसी खुली हवा और आजादी छोड़कर वापस उस जेल में क्यों जाना चाहते हो? आजादी में what? You call this thing आजादी? Think again, dude. कितनी गर्मी है यहाँ। घोंसला के यहाँ एसी है, टीवी है, डीवीडी है, इंटरनेट है, विस्की है, काजू है, और सबसे बड़ी बात वहाँ पे इरिटेटिंग नट नहीं है। अबे क्या बोला मैं तो? चिंपा। Hey listen, टोटो, तू भी तो हम लोग में से एक है। तू भी तो जंगली है। क्या तू इस लड़ाई में हमारा साथ नहीं देगा डार्लिंग? Take a chill pill, dude. ये जंगल तुम्हारा घर है, मेरा नहीं। I checked out of this place a long time ago.